फ्रेंड्स मेरे पास है प्लानर मशीन जो बोस कंपनी का है और इसका मॉडल नंबर है GHO10-82। तो ये मॉडल में प्रॉब्लम होता है कि कभी कभी साउंड आता है। तो ये नॉर्मल सा प्रॉब्लम है, मैक्सिमम मशीन में आता है। कोई भी मशीन ले लो उसमें साउंड कंपलसरी आएगा क्योंकि कंटिन्यू चलाओगे तो ये कभी कभी साउंड आता है। तो यहाँ पे मशीन को चला लेते हैं। ओके, तो मशीन तो यहाँ बिल्कुल सही चल रहा है, बट साउंड थोड़ा आ रहा है, ज़्यादा नहीं आ रहा है, बट ये थोड़ा बहुत साउंड आ रहा है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपकी मशीन प्लानर मशीन में साउंड आए तो क्या आपको चेंज करना है, कैसा करना है, कैसे आपको खोलना है, कैसे फिटिंग करना है, सबको ये वीडियो में क्लियर होगा। तो सबसे पहले देखिए, ऊपर वाला बेल्ट कवर में खोल लिया और यहाँ पे कार्बन खोलना हो। अगर कोई आप मशीन खोल लो, कार्बन खोलना कंपलसरी है, कार्बन जरूर खोलनी चाहिए। यहाँ पे देखिए रिसेंटली ये जो मशीन में उसका मोटर हाउसिंग, ये जो बॉडी है वो चेंज किया गया है, लेकिन मैं उसको चेंज नहीं किया हूँ। मेरे पास में एक शॉप से इसको रिपेयर करके गया है और ये 2 या फिर 3 दिन के अंदर मेरे पास आ गया है। और इसमें ये क्या गलती किया है मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए यहाँ पे स्क्रू खोल लेते हैं और वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल में नए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस तरह से वीडियो आपको ये चैनल में मिलता रहता है। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ्री में आपको नीचे रेड कलर का आई बटन मिलेगा, तो वहाँ पे आपको प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। फ्री में होता है तो जरूर कर लीजिएगा। और कोई भी मशीन रिपेयर करना है, मेरा एड्रेस आपको नीचे मिल जाएगा, साइड में आपको मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और कोई भी स्पेयर पार्ट्स भी चाहिए, इसमें बेरिंग या फिर कोई भी मशीन का स्पेयर पार्ट चाहिए, आई बटन में मेरा वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, कनेक्ट कर सकते हो, जाकर लिंक में परचेज भी कर सकते हो। डिलीवरी इंडिया के हर एरिया में हो जाएगा। अभी देखिए इसको निकालने वाले ऊपर से आराम से नॉर्मली आपको पीटना है तो ये निकल जाएगा। ये देखिए धीरे धीरे आपको पीटना है, ज़्यादा प्रेशर मत दीजिए। नॉर्मली आप पीटोगे तो ये आसानी से, अगर सब कुछ सही होगा, मोटर हाउसिंग अंदर में ना जला होगा, सही होगा तो आसानी से निकल जाएगा। अगर जाम है तो उसका भी वीडियो में आगे बता के आपको दूंगा, कमेंट जरूर कीजिए। अगर आपका मशीन में मोटर हाउसिंग जल गया है, नहीं निकल रहा है, तो भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सामने वाला बेरिंग दोनों मुझे लग रहा है ख़राब है, क्योंकि पीछे वाला जो बेरिंग है ये वो बिल्कुल सही है, क्योंकि ये पीछे वाला बेरिंग तो चेंज किया गया है और ऊपर वाला बेरिंग चेंज नहीं किया। क्योंकि देखिए दोनों जो मोटर हाउसिंग है वो आर्मेचर की तरफ ज़्यादा नहीं ख़राब नहीं हुआ था, लेकिन उसका प्लानर जो रोलर लगता है वो ख़राब हो गया था, तो इसके लिए मोटर हाउसिंग चेंज किया है और दोनों पीछे वाला बेरिंग चेंज किया गया, बट आगे वाला बेरिंग चेंज नहीं किया। मैं आपको हर वीडियो में बताया हूँ, अगर कस्टमर चाह रहा है कि बेरिंग चेंज करना ना करना वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर कस्टमर चाह रहा है कि मेरा मशीन बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम हो, तो ज़रूर प्लानर मशीन जब भी खोलते हो 4 बेरिंग पूरा कंप्लीट फिटिंग कर चेंज कर लीजिएगा। चेंज करके आप फिटिंग कीजिए, बिल्कुल सही हो जाएगा, कोई और इशू नहीं होगा। यहाँ पे देखिए रोलर में ये फंस गया है, तो इसके वजह से आपको क्या करना है, एक कोई भी चीज़ लेकर आप यहाँ से अंदर घुसा के पीटोगे तो ये निकल जाएगा। यहाँ पे एक प्रॉब्लम शो कर रहा है कि ये थोड़ा ढीला हो गया है। ये ढीला तो जाता है, नॉर्मली जाता है, प्रेस कर लोगे अंदर चला जाएगा, बट थोड़ा ज़्यादा ढीला है। मैं उसमें ट्राई करूँगा बेरिंग लगा के, अगर बिल्कुल सही हो रहा है, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा है इसमें और कोई इशू होगा। थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है, शायद ये सॉल्व हो जाएगा, नहीं तो फिर आपको उसका रोलर चेंज करना पड़ेगा। रिस्क ले रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ। इसमें मैं NBC का बेरिंग चेंज लगाऊँगा, लगा के कस्टमर को दूंगा। और इसके फिटिंग का तरीका रहता है कि इस सिचुएशन में अगर आपका रोलर थोड़ा ढीला हो गया है तो कैसे आपको फिटिंग करना है वो भी आगे होगा, तब बताऊंगा। आगे वाला बेरिंग दोस्तों 6000 का बेरिंग और 608 का बेरिंग दोनों खराब हो चुका है। इसमें 4 बेरिंग लगता है, 6000, 608 और 626 और 607, 4 बेरिंग लगता है। नीचे आपको छोटा बेरिंग मिल जाएगा, ऊपर भी आपको बड़ा बेरिंग मिल जाएगा। 6000 जो रोलर में लगता है और 608 जो आर्मेचर के ऊपर वाला बेरिंग लगता है। और यहाँ से हमको क्या करना है, रोलर का जो बेरिंग रहता है उसको हमको निकालना है, क्योंकि ऊपर से ये नहीं निकल रहा है, अंदर से तो पूरा ढीला है बट बाहर से ये नहीं निकल रहा है। तो आपको बेरिंग पुलर के माध्यम से आपको उसको खोलना है। ये बेरिंग पुलर भी मेरे वेबसाइट में मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक आपको आई बटन में मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो साइड में देगा, नंबर से कनेक्ट। तो यहाँ पे देखिए 6000 का बेरिंग यहाँ पे ख़राब है और 608 का बेरिंग ख़राब है। दोनों बेरिंग को हमको यहाँ पे चेंज करना है। अभी दोस्तों NBC का बेरिंग में लगाऊंगा 6000 का और SCS का ओरिजिनल बेरिंग लगाऊंगा 608 का। दोनों बेरिंग यहाँ पे मेरे पास अवेलेबल है। ओके, तो सबसे पहले दोस्तों ये जो आपका बेरिंग ब्रैकेट रहता है, ओके, तो इसमें आपको लगाना है बेरिंग।
ये इंपॉर्टेंट होता है। बेरिंग ब्रैकेट में आप हमेशा बेरिंग को अंदर घुसाइए, नहीं तो बाद में फंस सकते हो। ये अगर नहीं जाएगा फिर आपको दोबारा खोल के यहाँ पे घुसाना पड़ेगा। ओके, फिर आपकी यहाँ से भी फ्री में जाता है, इसमें कोई इशू नहीं होगा, आप यहाँ से लगा सकते हो। ये जो 608 का बेरिंग है ये आसानी से यहाँ आर्मेचर में भी जाएगा और बेरिंग ब्रैकेट में भी जाएगा, इसमें कोई इशू नहीं है, नॉर्मली आप लगा सकते हो। लेकिन 6000 का बेरिंग ब्रैकेट में टाइट में जाता है, तो इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर देखिए, क्योंकि ये यहाँ से अगर हाथ में जा रहा है, थोड़ा पीट लीजिए, अगर जा रहा है तो सही बात है, नहीं तो आपको यहाँ पे एक बूस्ट लगा के पीटना है, तो ये आसानी से चला जाएगा। तो दोस्तों, एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो आप वीडियो देखते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, ये आपके पास मेरी विनती है। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर सब्सक्राइब कर चुके हो, अगर नहीं किया हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि पता है आपको बहुत मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में। फ्री में सब्सक्राइब बटन आपको नीचे मिल जाएगा, बस आप हमारा चैनल का एक सब्सक्राइबर बन जाओ, फ्री में होता है, आप कर सकते हो। अभी दोस्तों ये देखिए, मैं बूस्ट लगा के कोई भी आप चीज़ आप अगर रिपेयर करो तो आपके पास होना चाहिए, तो इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। नहीं है, मेरे वेबसाइट में भी आपको ये इसका लिंक मिल जाएगा, 7 kg ब्रेकर मशीन के पोजीशन में, आप इसको जाके परचेस कर सकते हो। ये स्ट्राइकर फैन। अभी आर्मेचर फिटिंग करेंगे। ओके, ये रेडी हो चुके हैं और कोई इशू नहीं होने वाला है। अभी हम क्या करेंगे, आराम से, अगर आपको सब कुछ सही से फिटिंग किया हो तो यहाँ से बिल्कुल स्मूथली अंदर जाने वाला है, कोई और इशू नहीं होगा। ये दोस्तों बोस कंपनी का मशीन जो रहता है, थोड़ा सा अगर सही से फिटिंग नहीं करोगे ना तो ये फिटिंग नहीं हो पाएगा। बाद में कभी कभी मैग्नेटिक फील्ड का प्रॉब्लम आएगा, जाम जाएगा, सही से नहीं बिठेगा, तो ये दिक्कत करता है। अगर आप काम करो तो पता होना चाहिए, आपको पता होगा, अगर पता है तो कमेंट करके बताइए। और दोस्तों, अगर ये वीडियो पर अच्छा लग रहा है, कोई जानकारी आपको मिल रहा है तो कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहता है वीडियो को लाइक करना, तो लाइक कीजिएगा। ओके, दोनों पुली ये स्मूथली चलना चाहिए। यहाँ पर देखिए, अगर बिल्कुल परफेक्टली फिटिंग की हो तो यहाँ पर ये जो पुली ये अंदर में जो रोलो लगता है आर्मेचर, ये यहाँ पे स्मूथली घूमना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्लानर मशीन, क्योंकि ये बोस का है और कोई लोकल नहीं है कि आप ऐसे वैसे फिटिंग करके दे दोगी। ध्यान देना चाहिए। ओके, तो यहाँ से ये कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लगाएंगे कार्बन। ओके, यहाँ पे लोकल कार्बन यूज़ किया गया है, मैंने नहीं किया हूँ, पहले से यूज़ किया है। कस्टमर को बोले भाई लोकल अर्जेंट लगा लो, वो कार्बन का इतना वो महंगा बोल के भाई यहाँ रहने दो, मैं बाद में लगा लूँगा, तो सका लो, कोई इशू नहीं है। लेकिन बोस का कार्बन महंगा रहता है, कोई भी मशीन का जो ब्रांडेड चीज़ रहता है ब्रांड का, तो महंगा रहता है। तो अभी दोस्तों आपको दूसरा कार्बन लगा के कार्बन कैप लगाना है। ओके, तो अब ये लगभग रेडी हो चुका है। अभी हम मशीन को थोड़ा चला लेंगे, देखेंगे। तो यहाँ से बिल्कुल सही से घूम रहा है, यहाँ पर देखिए पूरा स्मूथली घूम रहा है, कोई और इशू नहीं है। अभी हम उसमें बेल्ट लगाएंगे। दोस्तों, मैं बिना बेल्ट लगा के उसका मोटर जो आर्मेचर रहता है वो चेक किया, साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है, क्या मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है या फिर कोई स्पार्क आ रहा है। बिल्कुल सही तरीके से फिटिंग हो चुका है। अभी हम लगाएंगे बेल्ट, उसके ऊपर कवर लगाएंगे, बेल्ट वाला कवर, फिर हम उसको कंप्लीट चलाएंगे, दिखाएंगे और कोई इशू है या बिल्कुल ये सही से फिटिंग हो चुका है। तो चलिए अभी मशीन को चला लेते हैं। बिल्कुल सही से चला है, कोई और इशू नहीं है। चैनल में सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिएगा। कोई भी इस पेपर चाहिए, आई बटन डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो। थैंक यू।